मिस्टर करण जी प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर करण जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है मिस्टर करण जी, कृपया आप जल्द से जल्द फोन को रिसीव करें वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर करण जी प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।